से परेशान हैं, गला पूरा जाम हो गया है, खांसी की वजह से गले में दर्द हो रहा है, कफ निकल रहा है, तो दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पूरी देखनी चाहिए। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताएंगे जिसके पीते ही खांसी, कफ, गले के सारे विकार दूर हो जाएंगे। दोस्तों इसके लिए आपको 1 गिलास पानी लेना है और उसमें 1 चम्मच हल्दी डाल देना है और उसे अग्नि पर गर्म करने के लिए रख देना है और उसे जब तक गर्म करना है जब तक 1 गिलास पानी का आधा गिलास ना रह जाए। उसके बाद इसे उतार कर इसमें आधा नींबू निचोड़ लें और उसे चाय की तरह धीमे धीमे पिए। दोस्तों इसे दिन में 3 से 4 बार पीना है। इसके पीते ही आपके गले में इन्फेक्शन, बैक्टीरिया, गले की खराश बिल्कुल ठीक होकर आपकी खांसी जड़ से ठीक हो जाएगी।